अरे नो, खट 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 खट। अरे जल्दी से गेट को ऊपर करो, इसे नहीं जाने देना है। अरे साले जल्दी से गेट को नीचे कर, मुझे उस पार जाना है। अरे तुम ये सड़ा हुआ ट्रैक्टर लेके उस पार नहीं जा सकते हो, पहले इसे कलर करवा के लाओ। अच्छा रुक जा, अभी जा रहा हूँ। अरे कलर वाली भैया जल्दी से मेरे ट्रैक्टर को हरा कलर कर दो और मुझे भी कर दो। अरे 2 मिनट रुक जा, अभी तेरे ट्रैक्टर और तुझे एकदम हरा पेड़ की तरह बना देता हूँ। हे तुम दोनों कलर हो गए, अब जा सकते हो। खट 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 खट। हे गेटमैन, अब जल्दी से गेट को नीचे कर दे वरना तेरा सर फोड़ दूंगा। अरे वाह, तुमने तो खुद को भी पेंट करवा लिया, अब तो मैं तुम्हें और अच्छे से जाने दूंगा।